तो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू द व्लॉग। और इस व्लॉग में हम करने वाले हैं दिलप्रीत सिंह का पीसी बिल्ड। जैसा कि मैंने पिछले व्लॉग में बताया था, तो उनका पीसी बिल्ड हम कर रहे हैं 50K के बजट के अंदर। और पेमेंट लिए हुए उनसे काफ़ी टाइम हो गया, लाइक 1 वीक के समथिंग हो गया है। और मैंने उनको टाइम दिया था 1 वीक का, तो अभी वो चिल्ला रहे हैं, हाइपर हो रहे हैं। तो मेरे पास आज का टाइम है, तो आज ये पीसी बिल्ड करके उनको इवनिंग तक कुरियर यानी शिप पे लगाना है। और थोड़ा बहुत अमाउंट बाकी है, वो उनसे लेना है। तो सारे सामान शॉप पे है। अभी मैं घर पे हूँ, रेडी हो चुका हूँ और खाना खा के और मैं निकल रहा हूँ अभी थोड़ी देर में। तो थोड़ी देर में मिलते हैं शॉप पे, चलो। तो भाई मैं आ रहा था रास्ते में और बारिश आ गई, पूरा भीग गया भाई मैं, पूरा। लाइक वो देखो शूज़ वहाँ पे खुले हुए हैं, पूरा भीग गया, बैग भीग गया। तो सीन ऐसा हुआ, एक थोड़ी सी जो एरिया होता है उसमें बारिश आई, मैं पेड़ के नीचे लगाया, बोले रुक जाएगी अभी, तो नहीं रुकी। फिर मैं भीग गया। देन में से आप चलते हैं वरना और भीग जाएंगे, पूरा सामान ख़राब हो जाएगा, कैमरा वगैरह। थोड़ा सा आगे चला, वहाँ पे बारिश का नामो निशान था। अगर मैं रुकता नहीं तो भाई मैं बच जाता। फिर कोई ना, अभी अपन दुकान पे आ चुके हैं गाइस, ये देख लो छोटी सी झलक। और अभी मैं दिखा देता हूँ दिलप्रीत का जो भी है आइटम, क्या क्या अपन लगाने वाले हैं। तो 2 मिनट दो, अभी दिखाते हैं आपको। सो गाइस, रैम में हमने यूज ली है कॉर्सर वेंजेंस LPX 3000 मेगाहर्ट्ज की 8 GB की 2 स्टिक। और मदरबोर्ड हमने यहाँ पे लिया है MSI का H410M, अच्छा मदरबोर्ड है। और प्रोसेसर की बात करें तो ये है i5 10400 यार, थोड़ा सा इसमें, हाँ देखो यू कैन सी। और पावर सप्लायर हमने यूज किया है कॉर्सर का CV550 वोल्ट। और कैबिनेट हमने यहाँ पे ये लिया है एनटेक का GX202, काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है, आई मीन सॉरी कैबिनेट है। और ठीक है, ग्राफिक कार्ड की बात करें तो गाइज ये है हमारा GTX 1660 सुपर Inno 3D का। तो गाइस देखो, ब्रांड न्यू कार्ड है। एक मतलब डस्ट का इतना सा वो भी नहीं है, देख रहे हो। तो ये कार्ड हम यूज़ ले रहे हैं, ओनली ये है। अभी इसमें स्टोरेज की बात करें, एक मिनट रुको। अगर स्टोरेज की इसमें बात करते हैं गाइज, तो स्टोरेज हमारे दिलप्रीत सर के पास ऑलरेडी है। एक M.2 है उनके लैपटॉप में, और एक हार्ड डिस्क भी है, आई मीन HDD भी है। तो वो इसमें वो लगा लेंगे। लेकिन अभी के लिए अपन क्या करेंगे कि मेरे पास है ये वाली, यानी बेसिकली कोई WD, अपन एक SSD लगाएंगे इसमें, ताकि एक प्रॉपर अपन चेक कर सके कि PC में कोई फॉल्ट है या नहीं। पूरा टेस्टिंग करके बेंचमार्क करके अभी इसको इवनिंग में शिप पे लगा देंगे, शिपिंग पे। हरियाणा जाने वाला है ये जयपुर से। तो गाइस अभी बिल्ड स्टार्ट करते हैं, चलो।
सो गाइज पीसी बिल्ड हो चुका है। आई मीन देख लो, बस एक बार इसका पैनल्स लगाने हैं आगे और पीछे वाले। तो पैक करने से पहले इसको पहले मैं विंडो डालूंगा, वहाँ पे टेबल पे विंडो डालूंगा लगा के। विंडो डालने के बाद मैं एक बार पूरा चेक करूँगा। SSD लगा दी है इसमें, चेक करूँगा कि प्रॉपर चल रहा है नहीं चल रहा। ठीक है, भेजने से पहले सेल्फ सेटिस्फैक्शन। उसके बाद में पैक करते हैं इसको और कुरियर पे डाल के आते हैं। तो गाइस ये पीसी पूरा रेडी हो चुका है। इसका बेंचमार्क टेस्टिंग करा ली और वीडियो कॉल पे जो दिलप्रीत है उसको भी बता दिया। तो अंदर का नहीं दिख रहा बाय द वे, तो देख लो दी पीसी। ठीक है, अब इसको पैक करना है। तो बबल शीट वहाँ पे है, पैक करेंगे। सो गाइस पीसी लग गया कुरियर पे। ये उसका स्लिप है, देखो। DTDC ओके। सो दिलप्रीत से बात हुई है अभी, तो ऑल्डन उसने बोला, कुरियर वाले ने बोला कि सैटरडे तक पहुंच जाएगा भाई का पीसी, और उसके बाद में देखते हैं क्या रिएक्शन होता है उसका। सो दिस इज दी व्लॉग जो कि था दिलप्रीत के पीसी बिल्ड का। सो गाइज अगर आपको व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, सभी लोग बोलते हैं, मैं भी बोल रहा हूँ, तो कर दो यार। अभी इवनिंग हो गई, आई मीन 7 बजने वाले हैं, आई थिंक बज गए। तो थोड़ी देर में मैं भी निकलता हूँ घर के लिए। देख लो दोपहर से लगा हुआ हूँ मैं। चलो फ़ोन भी आ रहा है किसी का। बाय बाय।